नमस्कार मित्रों, धोरण 9 विषय विज्ञान प्रकरण 4 परमाणु बंधारण। परमाणु में अलग अलग कक्षा में इलेक्ट्रॉन वहेंचनी और संयोजकता तेनी चर्चा अपने आ वीडियो अंदर करीशु। तो मित्रों अपने शुरुआत करिए। बोर और बेरी नामना वैज्ञानिकों परमाणु की अलग अलग कक्षा अथवा तो अलग अलग ऊर्जा स्तर में केटला इलेक्ट्रॉन समाई शके तेने लगता सूचनों कर्या अने अमुक नियमों आप्या तेनी आपणे सौ प्रथम चर्चा करीशु। तो जोईए मित्रों नियमों शू हता। विविध कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन वहेंचनी करवा माटे पहलो नियम हतो जे ते कक्षा में हाजर रहेला इलेक्ट्रॉन महत्तम संख्या, महत्तम में महत्तम केटला इलेक्ट्रॉन एक कक्षा में रही शके ते माटे एक सूत्र आप्यो ने आ सूत्र हतो 2×n^2 એટલે કે 2×n^2। આ સૂત્રમાં n ની કિંમત શું છે તો કક્ષાનો ક્રમ, n એટલે કે કક્ષા કઈ છે, જે આપણે આ રીતે લખીએ n = 1 તો પહેલી કક્ષા, n = 2 તો બીજી કક્ષા, n = 3 તો ત્રીજી કક્ષા। આ n ની સંખ્યા એટલે કે કઈ કક્ષા છે એ પ્રમાણે આપણે n ની સંખ્યા લખીશું। તો આવો મિત્રો જોઈએ પહેલી કક્ષામાં કેટલા ઇલેક્ટ્રોન સમાયેલા હોય છે। તો પહેલી કક્ષા જેને આપણે k કોષ તરીકે પણ ઓળખીએ છીએ, આપણું સૂત્ર છે 2×n^2। આપણે n ની કિંમત મૂકતા જઈશું, સૌ પ્રથમ આપણે કિંમત મૂકીશું n બીજી કક્ષા માટે 2, ત્રીજી કક્ષા માટે 3 અને ચોથી કક્ષા માટે 4। તો સૌ પ્રથમ આપણે n ની કિંમત મૂકીએ। પ્રથમ કક્ષા k કોષમાં n ની કિંમત થશે 1, પહેલી કક્ષા છે એટલે 1^2 = 1, 2×1 = 2। બીજી કક્ષા જેને આપણે L કોષ તરીકે પણ ઓળખીએ છીએ એમાં n ની કિંમત થશે 2, આપણે અહીં મૂકીએ 2×2^2 = 2 થશે 4×2 = 8 એટલે બીજી કક્ષામાં મહત્તમ ઇલેક્ટ્રોન સમાઈ શકે 8। તે જ પ્રમાણે ત્રીજી કક્ષામાં કેટલા ઇલેક્ટ્રોન સમાઈ શકે, તો ત્રીજી કક્ષાને આપણે m કોષ તરીકે પણ ઓળખીએ છીએ, અહીં આગળ આપણે n ની કિંમત મૂકીશું 3, તો 2×3^3 થશે 9×9^2 = 18 એટલે કે આ કક્ષામાં ઇલેક્ટ્રોન સમાઈ શકે છે 18। તે જ પ્રમાણે ચોથી કક્ષા જેને આપણે n કોષ તરીકે ઓળખીએ છીએ, તો n કોષમાં કેટલા ઇલેક્ટ્રોન સમાશે, n ની સંખ્યા થશે 4, 4^2 = 16 થશે, 16×2 = 32। આ પ્રમાણે પહેલી કક્ષામાં 2, બીજીમાં 8, ત્રીજીમાં 18 અને ચોથીમાં 32 ઇલેક્ટ્રોન સમાય છે અને આ રીતે આગળની કક્ષાઓમાં ઇલેક્ટ્રોન સમાશે। બીજો નિયમ એમ કહે છે કે એક કક્ષામાં મહત્તમ 8 ઇલેક્ટ્રોન સમાઈ શકે, તો આપણે અહીં જોયું કે આ તો વધારે ઇલેક્ટ્રોન છે તો આ કક્ષાની અંદર કક્ષકો હશે અને એકમાં મેક્સિમમ 8 જ ઇલેક્ટ્રોન, એક કક્ષકમાં 8 જ ઇલેક્ટ્રોન સમાઈ શકે છે। એ જ પ્રમાણે બીજો અન્ય નિયમ છે જે એમ કહે છે કે પરમાણુની આપેલ કક્ષામાં ત્યાં સુધી ઇલેક્ટ્રોન નહીં ભરાય, આપેલ એટલે કે બીજી કક્ષામાં ત્યાં સુધી ઇલેક્ટ્રોન ન ભરાય જ્યાં સુધી તેની અંદરની કક્ષા ઇલેક્ટ્રોનથી સંપૂર્ણપણે ભરાયેલી ન હોય। એટલે કે પહેલી કક્ષા જ્યારે સંપૂર્ણપણે ઇલેક્ટ્રોનથી ભરાય ત્યારે જ ઇલેક્ટ્રોન બીજી કક્ષામાં જશે, બીજી કક્ષા સંપૂર્ણપણે ઇલેક્ટ્રોનથી ભરાય ત્યારે જ ઇલેક્ટ્રોન ત્રીજી કક્ષામાં જશે। તો આવો મિત્રો એને આપણે સમજીએ। સૌ પ્રથમ તે સમજતા પહેલાં આપણે સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોન શું છે એ જાણી લઈએ। સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોન પરમાણુની બાહ્યતમ કક્ષામાં રહેલા ઇલેક્ટ્રોન એટલે કે સૌથી બહારની કક્ષા જે છે એમાં જે ઇલેક્ટ્રોન રહેલા છે તેને આપણે સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોન તરીકે ઓળખીએ છીએ। આવો મિત્રો અમુક ઉદાહરણો જોઈએ। સોડિયમની અંદર ઇલેક્ટ્રોનની સંખ્યા છે 11, એટલે કે પહેલી કક્ષામાં 2 ઇલેક્ટ્રોન ભરાઈ જશે, ત્યારબાદના 8 ઇલેક્ટ્રોન બીજી કક્ષામાં જશે અને સૌથી બહારની કક્ષામાં 1 ઇલેક્ટ્રોન હશે। તો આ સોડિયમની અંદર સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોનની સંખ્યા થશે 1, કારણ કે બાહ્ય કક્ષામાં 1 માત્ર ઇલેક્ટ્રોન રહેલો છે। બીજા તત્વની વાત કરીએ જે છે કાર્બન, કાર્બનનો પરમાણુ ક્રમાંક આપણે જાણીએ છીએ જે છે 6, પહેલી કક્ષામાં 2 ઇલેક્ટ્રોન ભરાય તો બીજી કક્ષામાં 4 ઇલેક્ટ્રોન હશે, માટે આ 4 ઇલેક્ટ્રોનને આપણે સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોન તરીકે ઓળખીશું। એ જ પ્રમાણે એલ્યુમિનિયમની વાત કરીએ તો એલ્યુમિનિયમનો પરમાણુ ક્રમાંક છે 13, પરમાણુ ક્રમાંક શું છે એની ચર્ચા આપણે ત્યારબાદ કરીશું। અહીં આપણે જોઈએ કે એલ્યુમિનિયમમાં 13 ઇલેક્ટ્રોન છે, તો 2 ઇલેક્ટ્રોન પહેલી કક્ષામાં, 8 ઇલેક્ટ્રોન બીજીમાં અને 3 ઇલેક્ટ્રોન બાહ્યતમ કક્ષામાં છે। આમ એલ્યુમિનિયમની બાહ્યતમ કક્ષામાં 3 ઇલેક્ટ્રોન છે, માટે આ 3 ઇલેક્ટ્રોન સંયોજકતા ઇલેક્ટ્રોન તરીકે ઓળખાય છે। હવે આપણે પહેલા 18 તત્વોમાં ઇલેક્ટ્રોનની ગોઠવણી કેવી રીતે થયેલી છે તેની આપણે થોડી ચર્ચા કરી લઈએ। 18 તત્વોમાં પરમાણ્વીય બંધારણ એટલે કે ઇલેક્ટ્રોન કઈ રીતે ગોઠવાય છે આપણને ખ્યાલ છે કે નીલ્સ બોરે જેમ કીધું એમ કે પરમાણુ કેન્દ્ર એક છે અને ત્યાં આગળ પોઝિટિવલી ચાર્જ એટલે કે ધન વીજભાર ધરાવતા પ્રોટોન અને ન્યુટ્રોન સમાયેલા છે અને
बाह्यतम कक्षा में बे इलेक्ट्रॉन समाशे। आम ज्यारे आ कक्षा पहली कक्षा में अपन ने खबर छे के पहली कक्षा में महत्तम केटला इलेक्ट्रॉन समाई शके बे, जे अहीं आगळ समाई गया छे। माटे हवे जे त्रीजो इलेक्ट्रॉन आवशे तो ए बीजी कक्षा नी अंदर जशे। तो मित्रों जोईए जरा लिथियम नी वात करीए तो तेमां परमाणु क्रमांक छे 3 અને એ પ્રમાણે પહેલી કક્ષા જ્યારે બે ઇલેક્ટ્રોનથી ભરાઈ ગઈ છે તો એની બાહ્ય કક્ષા એટલે કે બીજી કક્ષામાં એક ઇલેક્ટ્રોન જશે। તે જ પ્રમાણે બેરિલિયમનો પરમાણુ ક્રમાંક 4 છે માટે તેની બાહ્યતમ કક્ષામાં બે ઇલેક્ટ્રોન જશે। કાર્બન પહેલી કક્ષામાં 2 અને બીજી કક્ષામાં 4 ઇલેક્ટ્રોન હશે। નાઇટ્રોજન પહેલી કક્ષામાં 2 અને બીજી કક્ષાની અંદર ટોટલ 1 2 3 4 અને 5 ઇલેક્ટ્રોન હશે। તે પ્રમાણે ઓક્સિજનમાં 6 ઇલેક્ટ્રોન, फ्लोरीन में 7 इलेक्ट्रॉन और नियोन में 8 इलेक्ट्रॉन हसे। आम पहली कक्षा में महत्तम 2 इलेक्ट्रॉन समाई शके आपणे जोई गया, बीजी में महत्तम 8 इलेक्ट्रॉन समाई शके। जरा बीजी कक्षा संपूर्णपणे इलेक्ट्रॉन थी भराई जाए छे त्यारे त्यार बादनो इलेक्ट्रॉन एना पछीनी कक्षा में जशे। तो जुओ मित्रों अहीं आपणे जोई शकीए सोडियम, सोडियम नी अंदर जयरे एनो परमाणु क्रमांक 11 छे एटले एमां इलेक्ट्रॉन नी संख्या 11 होय। पहली कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन, बीजी कक्षा में 8, बंने भराई गई माटे बीजो इलेक्ट्रॉन त्रीजी कक्षा में जैसे अने त्रीजी कक्षा में हसे तेनो एक इलेक्ट्रॉन। आम सोडियम में बाह्यतम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है। एज प्रमाण मेग्नेशियम की बात करें तो मेग्नेशियम में बाह्यतम कक्षा की अंदर 2 इलेक्ट्रॉन समायेला है। एल्युमिनियम में 3 इलेक्ट्रॉन हसे, सिलिकॉन में 4 इलेक्ट्रॉन, फॉस्फरस में 5, सल्फर में 6, क्लोरिन में 7 और आर्गोन में 8। आम आ कक्षा में इलेक्ट्रॉन 8 थी जाए। मित्रों आ एक खासियत धरावे के तमाम तत्व अष्टक पूर्ण करवानो गुणधर्म धरावे छे। जेनी बाह्यतम कक्षा संपूर्णपणे इलेक्ट्रॉन थी भरायेली होय ते लगभग रासायणिक रीते निष्क्रिय होय छे अने ए पोतानो रासायणिक प्रक्रिया करीने पोतानी बाह्यतम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन प्राप्त करवानो प्रयत्न करे करे अने करे ज छे। तो मित्रों आपणे तेनी संयोजकता शुं छे अने केवी रीते आपणे गणी शकीए छे तेने समजीए। संयोजकता परमाणु पोतानी बाह्यतम कक्षा में अष्टक पूर्ण करवा माटे इलेक्ट्रॉन मेळवे अथवा इलेक्ट्रॉन गुमावे अथवा तो इलेक्ट्रॉन नी भागीदारी करे। जो इलेक्ट्रॉन गुमावे के मेळवे तो आयनिक बंध बनावशे अने जो भागीदारी करे तो सहसंयोजक बंध बनावशे। परंतु बंध तो बनावे ज छे अने बंध बनावा माटे अष्टक पूर्ण करवानो एनो एक गुणधर्म होय छे। तो परमाणु पोतानी बाह्यतम कक्षा में अष्टक प्राप्त करवा माटे इलेक्ट्रॉन मेळवीने गुमावीने अथवा इलेक्ट्रॉननी भागीदारी करे छे अने इलेक्ट्रॉननी संख्याने तत्वनी संयोजावानी क्षमता अथवा तो बीजा शब्दमां कहीए तो तेनी संयोजकता कहेवाय छे। हवे मित्रों संयोजकताने थोड़ो समजवानो प्रयत्न करीए, आगळनी स्लाइडमां जोईए। जो मित्रों अहीं आगळ आपणे हाइड्रोजननी वात करीए तो हाइड्रोजननी प्रथम कक्षामां एक इलेक्ट्रॉन छे। जो एने अष्टक पूर्ण करवू होय, अष्टक जो आपणे वात करीए के सौ प्रथम कक्षा में महत्तम 2 इलेक्ट्रॉन समाई शके तो एने एक इलेक्ट्रॉन गुमावो पड़े अथवा तो एक इलेक्ट्रॉन मेळवो पड़े। पण आ जो इलेक्ट्रॉन गुमावे तो ए वस्तु अशक्य छे माटे सामान्य रीते हाइड्रोजन सहसंयोजक बंध बनावे छे। हवे आपणे ज्यारे हीलियमनी वात करीए तो हीलियममां 2 इलेक्ट्रॉन छे माटे तेनी बाह्यतम कक्षा संपूर्णपणे इलेक्ट्रॉनथी भरायेल छे माटे ते निष्क्रिय तत्व छे। ए ज प्रमाणे ज्यारे आपणे आगळ जोईए लिथियम तो एनी बाह्यतम कक्षामां 1 इलेक्ट्रॉन छे। एने अष्टक प्राप्त करवू होय तो लिथियम है क्या तो आनी जेवी संरचना प्राप्त करनी पड़े, हीलियम जेवी अथवा तो नियोन जेवी संरचना प्राप्त करनी पड़े। एना माटे क्यूँ सरल छे, जो एक इलेक्ट्रॉन गुमावे तो एक इलेक्ट्रॉन जो ये गुमावशे तो आना जेवी एटले के हीलियम जेवी परमाणु रचना प्राप्त करशे जे हशे बाह्यतम कक्षाना 2 इलेक्ट्रॉन अथवा तो एने बीजा 7 इलेक्ट्रॉन मेळवी नियोन जेवी रचना प्राप्त करनी पड़े। तो क्यूँ सीम्पल हसे मित्रों, अपने जाए कि एक इलेक्ट्रॉन गुमावु सरल है जरा 7 इलेक्ट्रॉन मेलवा शक्य नहीं। आ एक इलेक्ट्रॉन गुमाने हीलियम जेवी संरचना प्राप्त करते एक संयोजकता हे एक। एज प्रमाण बेरिलियम की बात करिए तो एनी संयोजकता हे 2 इलेक्ट्रॉन गुमावा वृत्ति धरावे। बोरोन की बात करिए तो बाह्यतम कक्षा में 3 इलेक्ट्रॉन है, आना जो प्राप्त करने 3 इलेक्ट्रॉन गुमा शके संयोजकता है 3। कार्बन ए विशिष्ट तत्व है और एनी संयोजकता है 4। जयरे आगे बढ़ीए तरह अपने नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन की बाह्यतम कक्षा में 5 इलेक्ट्रॉन है। हमें 5 इलेक्ट्रॉन जयरे धरावे तरह
जो एने हीलियम जेवी रचना प्राप्त करवी हो तो 5 इलेक्ट्रॉन गुमावा पड़े अने एना माटे घणी ऊर्जा की जरूर पड़े जे शक्य नथी। तो ये शू करशे 3 इलेक्ट्रॉन मेळवीने नियोन जेवी संरचना प्राप्त करवानो प्रयत्न करशे माटे एनी संयोजकता थशे 3। आपणे अहीं जोई गया आनी संयोजकता 1 आनी 2 आनी 3 कार्बननी 4 परंतु हवे ऊंधू थशे के आ इलेक्ट्रॉन हवे मेळवीने संयोजकता प्राप्त करते संयोजकता थे 3 अथवा तो बीजा शब्दों में घनी वार अपने 5 पण कहता हो ऑक्सिजन की बात करिए तो अँ आग अपने जोए ऊंधा जाइए आना जी रचना प्राप्त करनी सरल है आ हे 2 फ्लोरिन 1 संयोजकता आनी संयोजकता 0 कारण के अष्टक प्राप्त करेल है। एक प्रमाण आनी बात करिए अपने जो जो रहा सोडियम 1 इलेक्ट्रॉन गुमा सके संयोजकता थे 1 मैग्नेशियम 2 एल्युमिनियम 3 सिलिकॉन नी थसे 4 फॉस्फरस नी बात करिए तो एमा पण आपणे आगळ वधीए तो एमा पण 3 अथवा तो 5 संयोजकता होई शके छे। सामान्य रीते तेमा 5 संयोजकता वधु होवानो गुणधर्म धरावे छे। सल्फर नी बात करिए तो एनी संयोजकता फरीथी आपणे जोईए तो 2 थसे आर्गोन जेवी संरचना प्राप्त करवानो प्रयत्न करे आम 2 क्लोरीन नी संयोजकता 1 अने आर्गोन नी 0। हवे आज वस्तु आपणे आपणो जे पहला 18 तत्व है ते माटे समझी लीए। तत्वों में परमाणु की रचना अने इलेक्ट्रॉन की वहेंचनी केवी रीते थयेली छे आपणे जोईए तो हाइड्रोजन की अंदर एनो परमाणु क्रमांक 1 है। परमाणु क्रमांक विषय आपणे जाणीए कि परमाणु क्रमांक शू है तो तेमां रहेला प्रोटोन अथवा इलेक्ट्रॉन की संख्या तो एमां प्रोटोन केटला है 1 अने इलेक्ट्रॉन पण 1 है माटे तेनी जे परमाणु क्रमांक है ते है 1। इलेक्ट्रॉन की वहेंचनी तो यहाँ एक कक्षा की अंदर एक इलेक्ट्रॉन हे और संयोजकता के लिए तो यनी संयोजकता है 1। हीलियम की बात करें तो हीलियम 2 प्रोटॉन धरावे 2 न्यूट्रॉन धरावे 2 इलेक्ट्रॉन अही जो है तो यनी बाह्यतम कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन संपूर्ण भरायेला है। पहली कक्षा जो महत्तम 2 इलेक्ट्रॉन थी भराई शके भरायेली होनी संयोजकता थे 0। आगळ वधीए लिथियम एमां 3 इलेक्ट्रॉन होवाने कारणे पहली कक्षा में महत्तम 2 इलेक्ट्रॉन भराई शके अने 1 इलेक्ट्रॉन त्यार बादनी कक्षा में जशे आम एनी संयोजकता थशे 1। बेरिलियम नी वात करिए तो एनी अंदर 4 प्रोटॉन अने 4 इलेक्ट्रॉन छे। सामान्य रीते आपणे जे संयोजकता छे ते इलेक्ट्रॉन पर आभारी छे तो आपणे जोई शकीए के आमां 4 इलेक्ट्रॉन छे पहली कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन अने बीजी कक्षा में 2 इलेक्ट्रॉन माटे तेनी संयोजकता थशे 2। एज प्रमाणे बोरोन की बात करिए तो एमा इलेक्ट्रॉन की संख्या है 5 पहली कक्षा में 2 बीजी कक्षा में 3 अने एनी संयोजकता थशे 3। कार्बन की बात करिए तो एमा इलेक्ट्रॉन की संख्या 6 पहली कक्षा में 2 बीजी में 4 एटले एनी संयोजकता थशे 4। ज्यारे आपणे आगळ वधीए नाइट्रोजन की बात करिए तो एमा 7 इलेक्ट्रॉन है 2 अने 5 आपणे जोयुं के संयोजकता 3 छे पण कोईक वक्त एनी संयोजकता 5 थई शके पण सामान्य रीते थती नथी एनी संयोजकता 3 रहे छे अने ए 3 इलेक्ट्रॉन मेळवी अथवा 3 इलेक्ट्रॉन नी भागीदारी थी बंद बनावे छे जेने आपणे सहसंयोजक बंध पण कही शकीए छीए। त्यारबाद ऑक्सिजन नी वात करिए तो तेनी बाह्यतम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन एमां टोटल 8 इलेक्ट्रॉन छे माटे बाह्यतम कक्षा में केटला इलेक्ट्रॉन हशे 6 माटे एनी संयोजकता थशे 2। एज प्रमाणे फ्लोरिन नी वात करिए तो तेमां कुल इलेक्ट्रॉन छे 9 पहली कक्षा में 2 अने बीजी कक्षा में 7 इलेक्ट्रॉन आम तेनी संयोजकता थशे 1। त्यारबाद नुं तत्व निष्क्रिय तत्व थी जाए छे नियोन एमा आप जोई शको छो इलेक्ट्रॉन नी संख्या छे 10 पहली कक्षा में 2 अने बीजी कक्षा संपूर्णपणे इलेक्ट्रॉन थी भरायेली छे माटे तेनी संयोजकता थई जशे 0। ए ज रीते आपणे जोई गया के सोडियम माटे 1 त्यारबाद मेग्नेशियम तो मेग्नेशियम नी संयोजकता थशे 2 एल्युमिनियम तो एल्युमिनियम नी संयोजकता थशे 3 त्यारबाद छे सिलिकॉन तो एनी संयोजकता थशे 4। सिलिकॉन नी जेम आपणे फॉस्फरस नी वात करीए तो फॉस्फरस नी अंदर केटला इलेक्ट्रॉन रहेला छे तो फॉस्फरस नी अंदर तमे जोई शको छो फॉस्फरस जेनी अंदर इलेक्ट्रॉन नी संख्या 15 छे 2 8 अने 5। हवे आ बाह्यतम कक्षा में 5 इलेक्ट्रॉन छे अने एनी जे स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक छे एनी वात करीए तो एनी संयोजकता 3 पण होई शके अथवा 5 पण होई शके छे। त्यारबादना तत्वनी बात करिए जे छे सल्फर तो सल्फर नी अंदर 2 8 अने 6 बाह्यतम कक्षा में 6 इलेक्ट्रॉन छे तो अष्टक प्राप्त करवा माटे 2 इलेक्ट्रॉन मेळवे अथवा तो 2 इलेक्ट्रॉन नी भागीदारी करे अने आ रीते तेनी संयोजकता थशे 2। एज रीते क्लोरिन नी वात करे तो एनी संयोजकता थशे 1 अने
આર્ગોન ફરીથી એની બાહ્યતમ કક્ષા 8 ઇલેક્ટ્રોનથી ભરેલ છે માટે તેની સંયોજકતા થશે 0. તો મિત્રો આપણે ખ્યાલ આવી ગયો હશે કે ઇલેક્ટ્રોનની ગોઠવણી દરેક કક્ષામાં કેવી રીતે થાય છે અને સંયોજકતા શું છે. આભાર મિત્રો.